Hello everyone, myself Dr. Mudassar Khan from Firdaus Hospital, Sitapur. Today I am going to discuss an important health topic during this season, the dry cough. ड्राई कफ को नॉन प्रोडक्टिव कफ भी कहते हैं, यानी कि एक ऐसी खांसी जिसमें म्यूकस की मात्रा नहीं होती है, यानी कि बलगम की मात्रा बिल्कुल नहीं पाई जाती है। ये एक कॉमन रेस्पिरेटरी डिजीज़ है। ये कई कारणों से हो जाती है, जैसे वायरल इन्फेक्शन के थ्रू, एलर्जी के थ्रू, अस्थमा के थ्रू, गलत दवा के सेवन के ज़रिए हो जाती है। इसके सिम्टम्स इस प्रकार होते हैं कि इसमें लगातार खांसी आती रहती है, गले में सूखापन महसूस होता है, गले में खराश हो जाती है, सूखा महसूस होता है, आवाज़ में भारीपन आ जाता है, लेटने में तकलीफ़ें महसूस होती हैं। सूखी खांसी में हम लोगों को कई प्रकार की सावधानियां बरतनी चाहिए, जैसे कि सब जहाँ कई लोग बैठे हों वहाँ खुले में ना खांसे। अगर खांसी आती है तो अपने एल्बो पे खांसे। मास्क का इस्तेमाल करें, हाथ साफ रखें, सैनिटाइज करते रहें, गर्म पानी का सेवन करें। ड्राई कफ में कुछ स्पेशल प्रिकॉशन अपनाने की ज़रूरत होती है, जैसे कि इसमें लापरवाही बरतना नहीं चाहिए। अगर खांसी आपके लंबे टाइम से आ रही हो, हफ्ता भर हो चुका हो, तो इसको थोड़ा सीरियस लेना चाहिए। अगर तेज़ तेज़ सांस फूल रही हो, खांसी के साथ बुखार आ रहा हो, आपका वज़न कम हो रहा हो, ठीक है, तो आपको स्पेशल अटेंशन लेनी चाहिए। ड्राई कफ में अपनी बॉडी को हाइड्रेट रखना बहुत ज़रूरी है। आराम करना चाहिए, शहद का सेवन करते रहना चाहिए, टाइम टू टाइम दवा लेते रहना चाहिए, बफ़ारा लेते रहना चाहिए, यानी कि नेबुलाइज करते रहना चाहिए। इन सब स्टेप को आप अपनाएं और अपने को और अपनी फैमिली को बचाएं और इस सीज़न का मज़ा लें। ठीक है, मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक यू।